बनावे उतनी कंटिन्यू करे। ये दोस्तों डमेली है, डमेली शहर। उधर ये इतना पानी आया हुआ है, बारिशों का पानी है। और उधर से देखें कितना नुकसान हुआ इधर डमेली में। और सुनाओ क्या हाल है? ठीक हो? से ये नुकसान दसने सारे पाकिस्तान के बहुत नुकसान हुआ है दोस्तों। ये रसूलपुर के पास पुल बना हुआ है, उधर ये पानी है। और एक दो डैम भी टूटे हैं, लाली वाला डैम टूटा है। और भी बहुत नुकसान हो रहा है डमेली में। अल्लाह पाक करम करें, अभी बारिश ना हो तो सही है। जितनी और मज़ीद बारिश होगी उतना नुकसान होगा। अल्लाह पाक रहम और करम करे पूरे पाकिस्तान पर। आमीन सुम्मा आमीन।